सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, हुआ ऐसा था कि कल मुझे किसी काम के सिलसिले में दिल्ली जाना हुआ था। तो उस वक्त मैं लाल किला और कश्मीरी गेट के आसपास था। तो मुझे लगा जब यार मैं यहां तक पहुंचा ही हुआ हूं तो क्यों ना अपनी टाटा नैनो के लिए कुछ अच्छी सी एसेसरीज वगैरह ले लूं जो उनमें काफी नीड हो सकती है। क्योंकि यार बहुत दिनों से आपका भी ये शिकायत थी कि यार मिंटू भाई टाटा नैनो पे जो वीडियो आप नहीं बना पा रहे हैं। तो देखेंगे यार, आप बहुत दिनों से मैं जो आपको पहले वीडियो में दिखाया था कि यार मुझे जो है अपनी टाटा नैनो के लिए एक आर्म रेस्ट लेना है जो कि यार यूएसबी वाला मुझे चाहिए था। क्योंकि देखिए नॉर्मल आर्म रेस्ट तो यहाँ पर मिल पा रहा था लेकिन जो यूएसबी वाला है वो नहीं मिल रहा था। तो ये भी मैंने जो है वहां से परचेज किया। आपको आज की वीडियो में इन सभी की मैं जो अनबॉक्सिंग भी करके दिखाऊंगा और इसके साथ ही साथ इन सभी का जो प्राइस है वो भी मैं आपको बताता हूँ आज की वीडियो में। तो आप देखेंगे यार, सबसे पहले जो मैंने ये लिया, आप ये देख सकते हैं एक प्रकार का डस्टर है जो कि 80 रुपीज का है। ये डस्टर आप देख सकते हैं, मेरा बिल्कुल ही सिंपल है। इसमें 2-4 शेड्स है। इसको देखिए यार, क्लीनिंग के लिए है यार। जब आप गाड़ी को अपनी साफ करते हैं तो इसे साफ करने के बाद जब ये ज्यादा गंदा हो जाता है तो इसको आप धो भी सकते हैं। तो धोने के बाद फिर इसको दोबारा इस्तेमाल में लाया जा सकता है। तो ये एक प्रकार का डस्टर है जो कि आपको मैंने दिखा दिया। और उसके बाद यार देखेंगे ये डोर गार्ड है जो कि आप बहुत सारे इसमें क्वालिटी आती है। तो यार मैंने ये जो लिया है ये वाला शायद 60 रुपीज का है मुझे लग रहा है, क्योंकि ये रबड़ वाला है, आप देख सकते हैं ये। तो दूसरा इसमें जो दूसरे प्रकार के भी आते हैं उनमें क्या होता है कि शेड उसकी निकल जाती है। तो ये रबड़ वाला है, तो एक बार इसको भी लगा देंगे। ये जो है डोर गार्ड हो गया हमारा। और ये एक जो है आप कह सकते हैं कि ये मोबाइल होल्डर है। क्योंकि यार अक्सर जब हम गाड़ी चलाते हुए वीडियो बनाना चाहते हैं सामने की या कहीं की भी, तो उस टाइम पर मोबाइल होल्डर एक ऐसा चाहिए होता है जो कि गड्ढों वड्ढों में भी जो है काफी अच्छे से पकड़ बना कर रखे। तो ये वो एक मोबाइल होल्डर है जो मैंने परचेज किया है। तो ये भी यार मेरे ख्याल से 180 या 190 का मैंने लिया है। क्योंकि 50 से 60 रुपीज के भी जो है मोबाइल होल्डर मिलते हैं, लेकिन उनकी पकड़ का तो खैर इसका भी हम नहीं कह सकते कि यार ये भी कैसा होगा, क्योंकि ये सभी देखेंगे आप चाइना प्रोडक्ट्स ही होते हैं। तो देखेंगे, लीजिए ये कार होल्डर है। इसको खोल के एक्चुअली दिखाने की कोई जरूरत नहीं, वीडियो जो है लंबी हो जाएगी। तो अब जो मेन चीज हमारी है वो आपके सामने ये है, क्योंकि आप भी बहुत दिनों से इस प्रकार के प्रोडक्ट का इंतजार में थे यार, कोई इस प्रकार की चीज आए। तो यार देखो यार, ये जो मैंने लिया है आप ये देख सकते हैं, ये इस प्रकार का आपको दिखने वाला है। इसमें आपका जो 7 यूएसबी है और इसमें आप देख सकते हैं आसानी से इसमें लिखा गया है कि ये आपका जो है आर्म रेस्ट है। ये इसको जो है आप इसकी जो चौड़ाई है उसको भी एडजस्ट कर सकते हो। मतलब कोई भी इस स्पेसिफिकेशन किसी में मतलब कोई भी ऐसा नहीं है कि स्पेशल किसी कार के लिए बनाई है। ये एक प्रकार का यूनिवर्सल है। तो यार देखेंगे अनबॉक्सिंग। वैसे तो मैंने इसको खोल के देख लिया था जहां से कश्मीरी गेट से जब मैंने इसको परचेज किया था। तो देखेंगे उन सभी का तो दाम मैंने आपको बता दिया है। तो अभी आगे चल के आपको मैं इसका भी दाम बता देता हूँ। पहले आप जरा इसकी क्वालिटी को देख लीजिएगा। और हाँ, मैं आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ इसको निकालने से पहले, कि जब मैंने इसको परचेज किया था तो वो जो दुकानदार था उसने ये बोला था कि ये जो है आपकी टाटा नैनो में नहीं आ पाएगा। तो आप देख सकते हैं टाटा नैनो हमारे पास ये है और मैंने इसको फिर भी परचेज कर लिया, क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि यार अगर ये टाटा नैनो में अगर नहीं लगता है तो उसके बाद इसको मैं होंडा सिटी में फिक्स कर दूंगा। लेकिन मैं पूरी कोशिश यही करूंगा कि इसको टाटा नैनो में फिट किया जाए, क्योंकि आप देखेंगे हैंड ब्रेक जो होती है इसमें थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आने की संभावनाएं बन जाती है। तो भी सबसे पहले तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ, आप ये देख लीजिए इसके अच्छे प्रकार से। ये देखेंगे इसकी आप ये लुक है, इसकी आप ये फ्रंट से लुक है, ये इसकी बैक से लुक है। मैं आपको पूरा डिटेल में इसको इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। बस आप वीडियो में थोड़ा लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि देखिए मैं कोशिश यही करता हूँ कि वीडियो ज्यादा लंबी ना बनाई जाए, ज्यादा इधर उधर की बातें ना की जाए, जो काम की चीज है वही आपको दिखाई जाए। क्योंकि अक्सर इस प्रकार के कमेंट्स भी आप लोगों के आते रहते हैं, लेकिन अच्छे कमेंट्स आपके ज्यादा आते हैं, वो उसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। और इस प्रकार के कमेंट्स आप करते रहिएगा, तो प्लीज आप वीडियो में बने रहिए। तो देखेंगे ये इस प्रकार का आर्म रेस्ट जो आपको दिखाई दिए। तो दुकानदार ने मुझको यार ये बोला था कि ये BMW टाइप जो है ये आपका जो है आर्म रेस्ट है, यानी कि BMW की जो कार्स है उसके अंदर इस प्रकार का जो आर्म रेस्ट है वो लगा लगाया कंपनी फिटेड आता है। तो देखेंगे इसमें ये हमारा आर्म रेस्ट है यहाँ पर, और इसमें यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर 3 USB का पोर्ट इसमें दिया गया है। और इसके साथ ही बैक साइड पर जब हम इसके आ जाते हैं तो ये इस प्रकार से इसका आप देखेंगे कप होल्डर, गिलास होल्डर ये आपको दिया जाता है। ये भी अच्छा है स्पेस, क्योंकि अगर इसमें फिट हो जाता है तो एक अच्छा खासा स्पेस भी हमें जो मिल जाएगा। और इसी के साथ ही बैक साइड पर इसके रियर में आप देखेंगे 4 USB ये है, क्योंकि अगर कोई
पीछे जो भी पैसेंजर बैठा है वो भी अपने मोबाइल जो है यहाँ से चार्ज कर सकता है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर एक एस्ट्रे भी हमको मिल जाती है। देखेंगे आप, ये एस्ट्रे है इसका यहाँ पर। वैसे ये इसकी हमें तो खैर इसकी कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है इस चीज़ की, ना ही किसी को पड़े। हम तो यही कहते हैं यार, अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो यार ये अच्छी चीज़ नहीं है। तो देखेंगे ये एस्ट्रे भी दिया है। तो इसके साथ ही साथ अब इसको जो है इसका मेन आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर का जो हमें स्पेस है वो कितना मिलता है। देखेंगे इसमें ये बटन दिया गया है, ये क्योंकि ये अक्सर ज़्यादातर ऐसे होता है इसको उठाना पड़ता है ऊपर की साइड, लेकिन ये ऐसे नहीं होगा। ये देखेंगे ये ऐसे खुला है। जैसे मैंने इसको प्रेस किया तो आप देखेंगे यहाँ पर ये इस प्रकार से खुल चुका है। और इसके अंदर ये आप देखेंगे इस प्रकार की एक यूएसबी दी गई है। और आपको मैं बताऊं, क्योंकि होता क्या है कि जब आप इसको पहले आप इसका स्पेस देख लीजिए, काफी अच्छा खासा है। ऐसा नहीं है कि कोई छोटा मोटा स्पेस है। अगर नैनो जैसी गाड़ी में जिसमें आपके पास ज्यादा डैशबोर्ड वगैरह नहीं होता है तो उसके लिए कि बहुत ही अच्छा हो जाएगा स्पेस के अकॉर्डिंगली। तो देखेंगे, ठीक है, इसकी लुक बड़ी शानदार है। और मैंने देखिए इसमें कलर्स की भी मैं आपको बात बता देना चाहता हूँ, क्योंकि ये कलर्स आप देखेंगे ब्लैक, ग्रे, बीज, ऑरेंज, मैरून। तो इन सब कलर्स में से यार जिससे मैंने लिया 2-3 दुकानों से जो भी मैंने पता किया था तो ब्लैक और बीच कलर ही था। अभी मैं इसका प्राइस भी आपको बताऊंगा, वीडियो में बने रहेगा प्लीज। जो सबसे मेन चीज है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि आपको नहीं बताऊंगा, वो भी चीज आपको मैं बताता हूँ कि मैंने कितने का लिया है। और तो आपको मैं कलर्स की बात कर रहा हूँ तो कलर देखिए ब्लैक और बीज ही है, बाकी सारे कलर जो ये तो अवेलेबल थे ही नहीं। तो बाकी मिल भी सकते हैं, वो एक अच्छी बात है अगर मिल जाते हैं। लेकिन आप अपनी गाड़ी का जैसा भी उसका इंटीरियर होता है उसी के अकॉर्डिंग लीजिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगा यार मैं बीच कलर अगर ले लेता हूं तो कहीं पर भी आप देखेंगे मेरी गाड़ी में ऐसा कुछ भी नहीं है सिवाय इस कार मैट्स को छोड़कर इस कलर के। तो इसलिए मैंने जो है ब्लैक कलर का ही लिया, क्योंकि अगर इसमें लगेगा तो इसमें और नहीं लगेगा तो अच्छा लगेगा। और दूसरा, अगर अब आपको एक चीज मैं ये बता रहा था कि ये देखिए इसकी जो ये यूएसबी है, इसमें क्या होता है कि इसको यहाँ से कनेक्ट करने के बाद आपको अगर आपकी गाड़ी में कोई ऑलरेडी से कोई मोबाइल चार्जर का या मतलब मोबाइल चार्जिंग का स्लॉट दिया तो वहां पर आप इसको अटैच कर सकते हैं। अगर नहीं दिया गया है तो सिगरेट लाइटर है तो वहां पर मोबाइल चार्जर लगाने के बाद आपको इसको उसमें लगाना होगा। तो देखेंगे यार, मैंने अपनी नैनो में कोई भी सिगरेट लाइटर या मोबाइल चार्जर नहीं है, तो इसका जब मैं कनेक्शन करूंगा तो मुझे तो ऐसा लगा था कि यार ये जो इस प्रकार का यूएसबी वाला आता होगा इसके अंदर एक सर्किट बना हुआ होता होगा जिससे कि डायरेक्ट ही आपका जो मोबाइल है वो चार्ज हो जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, ये सिर्फ इसमें एक प्रकार के यूएसबी के स्लॉट दिए गए हैं। आप इसमें से एक को इसमें इनपुट डालेंगे, उसके बाद जो बाकी आपके 6 जो बच जाते हैं उनसे आप अपने मोबाइल्स को या फिर कुछ भी और जो चीजें होती है, आपका जो ब्लूटूथ हेडफोन हो गया या कुछ बाकी चीजें जो कि इससे आप चार्ज कर पाएंगे। तो इसमें देखो यार, अब इसकी जो फिटिंग की बात आ जाती है उसको जब मैं करूंगा तो उसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर ये इसका अलग से ये एक फ्रेम दिया गया है। और इस फ्रेम के में एक ये चीज दी गई है कि ये यहाँ पर आप देखेंगे ये आसानी से यहाँ पर ये इसकी जो चौड़ाई है उसको हम घटा बढ़ा सकते हैं आपकी गाड़ी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये एक इसका अच्छा फीचर है। और इसके बाद देखेंगे यहाँ पर ये जो है इसमें जो नीचे ये जो आपको स्लॉट दिखाई दे रहा है, यहीं पर ही इसका जो ये फ्रेम है ये फंसने के बाद ये इसका जो चलता है ये भी मैं आपको चला करके दिखाता हूँ। क्योंकि देखेंगे यार इसका जो इंस्टॉलेशन है उसमें लंबा समय लगने वाला है, उसके लिए अलग से मुझे वीडियो बनानी होगी। तो आज की वीडियो में सिर्फ इसकी अनबॉक्सिंग थी और इसके फीचर्स के बारे में मुझे आपको बताना था। नेक्स्ट वीडियो जब मैं बनाऊंगा, जब इसको अपनी टाटा नैनो के अंदर इंस्टॉल करूंगा तो वो सारी चीजें मैं आपको दिखाऊंगा। आप ये देख सकते हैं यहाँ पर ये जो इसकी यहाँ पर पटड़ी आपको दिखाई दे रही है जो कि इसमें गैप है, इसी के बीच में ही ये लगने के बाद चलेगा और फिर ये स्लाइड करेगा। ये भी मैं चीज आपको दिखाता हूँ क्योंकि ज्यादा 2 हाथों से मुझे इसको लगाना होगा। तो अब मैं 2 मिनट के लिए ज्यादा मोबाइल को यहाँ पर रख देता हूँ। तो 2 मिनट के लिए प्लीज आपको वेट करना होगा, क्योंकि एक हाथ से कुछ काम ऐसे होते हैं कि यार वो एक हाथ से करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो देखेंगे यार इस वक्त जो मेरा मोबाइल होल्डर है वो भी एक हाथ से टिक नहीं पा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि यार मुझे वीडियो में ज्यादा काट छाट करना भी पसंद नहीं है। तो देखेंगे यहाँ पर आप इसके देख सकते हैं इस प्रकार से। यहाँ पर अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ही आप इसको यहाँ पर लगाएंगे ये यहाँ से ऐसे आप देखिएगा, अगर मोबाइल आपको सही दिखा पा रहा होगा तो ये देखेंगे आप, ये ऐसे लिया हमने और इसको ऐसे फंसा दिया है। तो देखा आपने, तो इस प्रकार से ये जो है स्लाइड भी करेगा आपका। इसको आप आगे पीछे स्लाइड भी कर सकते हैं, एडजस्ट भी कर सकते हैं। जहां पर आपको इसको एडजस्ट करना होगा तो ये एडजस्ट भी हो जाता है। तो ये चीज है इस BMW यूनिवर्सल जो आर्मरेस्ट है उसके अंदर ये जो फीचर्स है ये आपको दिए गए हैं। तो अब इसकी जो मेन चीज आ जाती है वो इसकी इंस्टॉलमेंट को लेके ही आती है। और इंस्टॉलमेंट के लिए यार टाटा नैनो के अंदर जो स्पेस है उसके अकॉर्डिंग जिस दुकानदार से मैंने लिया था उसने तो यही बोला था कि यार ये इसमें जो है वो फिट नहीं हो पाएगा। बाकी हाँ, अगर मैं देख रहा हूँ तो ये यहाँ पर
जो गैप है, गैप तो इसके अंदर फिट हो पा रहा है, लेकिन मेन जो चीज आ जाती है वो कि हैंड ब्रेक के ऊपर है। अगर आप हैंड ब्रेक ही नहीं लगा पाएंगे इसके लगने के बाद तो फिर बड़ी मुश्किल होने वाली है। तो ये सारी चीजें देखने वाली है। तो मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आपको ये जो आज की वीडियो है, अगर आपके पास टाटा नैनो नहीं कोई दूसरी गाड़ी है तो उसमें तो ये बड़ी इजीली फिट होने वाला है। बाकी तो उस गाड़ी के अकॉर्डिंग ही देखा जाएगा। बाकी भी अगर टाटा नैनो आपके पास है तो मैं तो चाहता हूं कि उसी में इसको मैं फिट करूं। तो वो आपको मैं सारी चीज बताऊंगा किस प्रकार से टाटा नैनो के अंदर इसकी जो इंस्टॉलेशन होगी स्टेप बाय स्टेप। अगर आपके पास टाटा नैनो है तो इस प्रकार का जो भी आप आर्मरेस्ट लेते हैं तो उसको आप खुद से ही बड़ी आसानी से इंस्टॉल कर पाएंगे। इस चीज का पक्का मैं भरोसा आपको देता हूं। तो देखेंगे प्लीज यार, आप देखिए यार, इतनी सर्दी के अंदर भी आप देखेंगे यार, वीडियो बनाते बनाते जो है पसीने छूट गए हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान, जय महाकाल। सॉरी फ्रेंड, सॉरी यार, बातों बातों में मेन चीज तो आपको मैं बताना ही भूल गया कि इसका जो प्राइस मुझे कितने का पड़ा है। क्योंकि बातों बातों में मैं ये चीज भूल ही गया, नहीं तो आप वीडियो के लास्ट में कहते हैं अरे यार मिंटू भाई ने इसका प्राइस तो बताया ही नहीं है। तो देखेंगे यार, ये जो आर्मरेस्ट मैंने लिया है 1250 रुपए का लिया है। मैंने 2-3 दुकानों से पता किया, कोई मुझे 1600 को बता रहा था। तो ऑनलाइन का मुझे देखिए प्राइस पता नहीं हो। ये सारी की सारी जो भी चीजें हैं या ये मैंने खुद से परचेज किया, तो प्लीज आप इन सभी चीजों का मेरे से लिंक मत मानिएगा। क्योंकि मैं तो ये मानता हूँ कि कोई भी चीज अगर आपकी सिटी से आपको मिलती है तो घर के बाहर निकलिए, उस चीज को चेक कीजिए, चेक करने के बाद ही लीजिए। लेकिन अगर आपको कोई चीज आपकी सिटी में अवेलेबल नहीं है तो उसके बाद आप जो है उसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं। तो देखिए 1250 रुपए का ये है, जो कि मुझे एक अच्छा दाम लग रहा है। क्योंकि देखिए नॉर्मल वाले जो प्लेन सिंपल वाले हैं वो भी 400-450 रुपए के आसानी से तो शायद मिल जाएंगे, वो आपको आसानी से मिल सकते हैं। लेकिन ये जो आर्मरेस्ट है ये आसानी से मिलता नहीं है। तो जो चीज आसानी से नहीं मिलती है उसका दाम भी थोड़ा ज्यादा होता है। लेकिन ये एक लग्जरी प्रकार का जो है, लग्जरी टाइप का जो आर्मरेस्ट है, तो इसीलिए 1250 जो इसका दाम है। ये आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में आप जरूर मुझे बताइएगा। और अगर ये टाटा नैनो के अंदर फिट हो जाता है तो यार मैं तो कहता हूँ फिर अगर ये 1800 या 2000 का भी होता तो भी यार इसमें कोई भी हमें किसी भी प्रकार का जो है शक और गुमान नहीं होना चाहिए था। तो उम्मीद करता हूँ फिर मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।